एक छोटा सा बीज जमीन के अंदर दबा पड़ा था। ऊपर पत्थर था, अंधेरा था, लेकिन बीज ने हार नहीं मानी। हर दिन वो थोड़ा थोड़ा बढ़ता गया। मिट्टी चीर दी, पत्थर हटा दिया और आखिरकार सूरज की रोशनी तक पहुंच गया। वो बीज अब एक बड़ा पेड़ बन चुका है। छांव देता है, फल देता है। सीख, चाहे हालात जैसे भी हों, अगर जिद हो उगने की तो कोई नहीं रोक सकता। एक बूढ़ा किसान हर सुबह अपने बंजर खेत में पानी डालता था। गांव वाले हंसते, कहते कुछ नहीं उगेगा यहाँ। एक दिन उसका पोता बोला, दादा, जब बीज ही नहीं है तो पानी क्यों दे रहे हो? मैं जमीन को सिखा रहा हूँ, इंतजार करना कि एक दिन बीज जरूर महीने बाद वही खेत सबसे हरा था। एक बार एक कुत्ता और बिल्ली साथ साथ एक घर में रहते थे। कुत्ता दरवाजा संभालता और बिल्ली चूहे पकड़। एक दिन दोनों में लड़ाई हो गई। कुत्ता बोला, मैं मालिक का रखवाला हूँ। बिल्ली बोली, और मैं घर को साफ रखती हूँ। मालिक ने दोनों को प्यार से समझा, दोनों अपने अपने काम में अच्छे हो तभी घर खुश रहता है। एक किसी की जंगल में दो शेरों की मुलाकात हुई। दोनों खुद को सबसे ताकतवर समझते थे। लड़ने लगे, घंटों दहाड़ते रहे। इतने में एक चालाक लकड़हारा आया, शिकार कर गया। जब तक शेर लड़ते रहे, असली बाजी किसी और ने मार ली। एक बार दो कुत्ते सड़क पर एक हड्डी के लिए लड़ने लगे। दोनों जोर जोर से भौंक रहे थे। तभी एक और कुत्ता आया, चुपचाप हड्डी उठाई और चला गया। एक मुर्गी रोज एक अंडा देती थी। किसान खुश होकर उसे दाना पानी देता। एक दिन मुर्गी बीमार हो गई, अंडा नहीं दे सकी। फिर भी किसान बोला, तू मेरी मेहनत का हिस्सा है, आज आराम कर। सीख, जो साथ निभाए उसका साथ मुश्किल में भी निभाओ। एक बार की बात है, एक गरीब किसान था। हर रोज वह सूरज निकलने से पहले खेत में काम करता और देर रात तक मेहनत करता। गांव वाले उसकी मेहनत पर हंसते थे। क्या मिलेगा तुझे, ओ किसान? एक साल बाद जब गांव में सूखा पड़ा, बाकी खेत सूख गए, लेकिन किसान का खेत हरा भरा था। सब लोग हैरान थे। किसान मुस्कुराया और बोला, मेहनत कभी खाली नहीं जाती। जंगल में दो शेरों की मुलाकात हुई। दोनों खुद को सबसे ताकतवर समझते थे। लड़ने लगे, घंटों दहाड़ते रहे। इतने में एक चालाक लकड़हारा आया, शिकार कर गया। जब तक शेर लड़ते रहे, असली बाजी किसी और ने मार ली। गांव में दो अच्छे दोस्त रहते थे, रामू और श्यामू। दोनों बचपन से साथ पढ़े, खेले और बड़े हुए। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया और लोग शहर जाने लगे। रामू ने श्यामू से कहा, चलो, हम भी शहर चलते हैं। श्यामू बोला, मैं अपने बूढ़े माता पिता को छोड़कर नहीं जा सकता। रामू अकेले शहर चला गया और नौकरी करने लगा। धीरे धीरे रामू अमीर हो गया, लेकिन श्यामू की यादें उसे सताने लगीं। कुछ साल बाद रामू गांव वापस लौटा। वहां उसने देखा कि श्यामू अब भी गरीब था, लेकिन खुश था। श्यामू ने रामू को गले लगाकर स्वागत किया। रामू ने कहा, तूने शहर क्यों नहीं छोड़ा? श्यामू बोला, मैंने अपनी जिम्मेदारी नहीं छोड़ी। रामू को श्यामू की बातें दिल छू गईं। उसने श्यामू को अपने साथ शहर चलने को कहा। श्यामू ने मना कर दिया, लेकिन रामू जिद कर बैठा। आखिरकार रामू ने गांव में ही एक छोटा व्यापार शुरू किया। दोनों दोस्तों ने साथ मिलकर काम किया। धीरे धीरे उनका व्यापार बढ़ने लगा। अब दोनों न सिर्फ अच्छे दोस्त थे, गांव में दो अच्छे दोस्त रहते थे, रामू और श्यामू। दोनों बचपन से साथ पढ़े, खेले और बड़े हुए। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया और लोग शहर जाने लगे। रामू ने श्यामू से कहा, चलो, हम भी शहर चलते हैं। श्यामू बोला, मैं अपने बूढ़े माता पिता को छोड़कर नहीं जा सकता। रामू अकेले शहर चला गया और नौकरी करने लगा। धीरे धीरे रामू अमीर हो गया, लेकिन श्यामू की यादें उसे सताने लगीं। कुछ साल बाद रामू गांव वापस लौटा। वहां उसने देखा कि श्यामू अब भी गरीब था, लेकिन खुश था। श्यामू ने रामू को गले लगाकर स्वागत किया। रामू ने कहा, तूने शहर क्यों नहीं छोड़ा? श्यामू बोला, मैंने अपनी जिम्मेदारी नहीं छोड़ी। रामू को श्यामू की बातें दिल छू गईं। उसने श्यामू को अपने साथ शहर चलने को कहा। श्यामू ने मना कर दिया, लेकिन रामू जिद कर बैठा। आखिरकार रामू ने गांव में ही एक छोटा व्यापार शुरू किया। दोनों दोस्तों ने साथ मिलकर काम किया। धीरे धीरे उनका व्यापार बढ़ने लगा। अब दोनों न सिर्फ अच्छे दोस्त थे, बल्कि साझेदार भी बन गए।